Hello kids, welcome back. How are you? I hope you all are doing good. Okay kids, so in our last class we were doing fractions. We have done some exercises of fraction. We have understand the concept of, we have gone through the concept of half, 1 upon 3, 2 upon 4 and things like that. Now today, in our today's class, we are going to start fraction names. Fraction names means, right, like for any number, like 24. So what you do, you write that number in words. So fraction names means writing a given fraction in word. Okay, fraction names means writing a given fractions in word. So let us start. In our last class also, I have given you a brief introduction about it. In last, I have told you how do we pronounce or how do we call a fraction. For example, I will start with 1 upon 2. So, 1 upon 2 we will call. 1 upon 2 will be called as half. ये half, half means आधा. तो one upon two क्या होता है? आधा. Why आधा? Because one upon two means किसी भी two, किसी भी कोई भी figure लो, उसको two part में divide किया. Suppose I have taken this figure and I have divided it into two part and इसका one part मैं shade कर दूँ. So this will be one upon two. One upon two means half. Now, next thing is 1 upon 3. 1 upon 3. So, 1 upon 3 we will call as 1 upon 3 ko bhai kya bolenge? 1 upon 3 will be 1 third. 1 third. Okay? 1 third. Similarly, if I write 1 upon 4, see, okay, if I write 1 upon 4, so 1 upon 4 will be, so we for 1 upon 4 we can write it as 1 fourth or quarter. अच्छा, अब देखिए, जब भी हम कोई fraction इस तरह से लिखते हैं, suppose I have written 1 upon 3, so that means, what does it mean? numerator को तो as it is हमने 1 लिख दिया, numerator को हमने as it is 1 लिख दिया, ठीक है? numerator हमारा 1 था, तो उसको हमने 1 लिख दिया, ठीक है? Now, denominator, for denominator 3, तो 3 को हम क्या लिखेंगे? Third, 3 को हम क्या लिखेंगे? 3 को we will write third and what we will write for 4? Fourth, okay? 4 को हम क्या लिखेंगे? Fourth, we will write fourth. So, what does it mean? It means that हमें ऊपर वाला नंबर जो न्यूमरेटर है, न्यूमरेटर को तो हमें एज इट इज लिखना है, पर डिनोमिनेटर, फॉर डिनोमिनेटर व्हाट वी हैव टू डू, फॉर डिनोमिनेटर वी हैव टू राइट द ऑर्डिनल नंबर. ऑर्डिनल नंबर है ना, जैसे आपने पढ़ा होगा ना, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ, सिक्स्थ, सेवेंथ, एट्थ, नाइन्थ, टेंथ, वही ऑर्डिनल नंबर. ठीक है, 1/4 को 1 as it is 1 हो गया और 4 था, तो अब हमें 4th को किस में लिखना है? ऑर्डिनल नंबर में लिखना है, तो दिस विल बी 1/4. ओके, 1/4. और 1/4 को हम एक और चीज क्या बोलते हैं? क्वार्टर. वी कॉल इट क्वार्टर. लेट अस टेक सम मोर एग्जांपल.
So our next example is 4 upon 7. 4 upon 7. So what we will call this? 4 upon 7 ko hum kya kahenge? 4 upon 7 will be 4 7th. Good. 4 upon 7 will be, this will be 4, okay, 7th. 4 7th. Okay. Now, suppose I have to write. Now tell me. 4 6. So this will be 4 6th. 4 देखो फिर से मैं बता रही हूँ. 4 को numerator को तो हम as it is लिखेंगे, but denominator को हम किस में लिखेंगे? Ordinal concept में लिखेंगे. जैसे कि first, second, third हम पढ़ते थे. So this will be 6th. Okay? इतनी बातें समझ में आ गई सबको? अच्छा चलो वाइस वर्सा चलते हैं. वाइस वर्सा मीन्स अभी तो हमने नंबर्स को वर्ड में लिखा. नाउ व्हाट वी विल डू नेक्स्ट, वी आर गोइंग टू डू, अब हम लोग वर्ड से नंबर में जाएंगे. ओके सो आई एम गोइंग टू टेक सम क्वेश्चंस. वन एट, ओके, फाइव टेन, टू फिफ्थ, टू फिफ्थ, नेक्स्ट इज टू थर्ड. ओके नाउ व्हाट यू हैव टू डू, दीज आर सम फ्रैक्शंस गिवन इन वर्ड, यू हैव टू राइट दीज इन नंबर, यू हैव टू राइट डाउन दीज इन नंबर. ओके सो लेट अस स्टार्ट. सो आवर फर्स्ट इज 1/8. 1/8 मीन्स 1/8. 1/8 मीन्स 1/8. 5/10. 5/10 means 5/10. देखो 5 क्योंकि न्यूमरेटर में हमने 5 लिख दिया, 10th यहाँ पे ये ऑर्डिनल कंसेप्ट में दिया था. अब जब ये ऑर्डिनल कंसेप्ट में दिया था तो ये किधर जाएगा? ये इधर डिनोमिनेटर में आएगा. नाउ वी आर हैविंग 2/5. सो 2/5. Now 2/3. Next is 2/3. 2/3. समझ में आ गया सबको? इतना इतनी चीजें क्लियर हो गई सबको? सो दिस इज 1/8, 5/10, 2/5 and 2/3. दैट मीन्स 1/8, 5/10, 2/5 and 2/3. ओके ओके किड्स, ओके किड्स, नाउ आई एम गोइंग टू एक्सप्लेन यू सम कॉन्सेप्ट दैट इज रिलेटेड टू शेडेड एंड नॉन शेडेड पार्ट ऑफ अ फ्रैक्शन. नेक्स्ट वी आर गोइंग टू डू शेडेड एंड नॉन शेडेड पार्ट ऑफ फ्रैक्शन. ओके चलो करते हैं. आई एम गोइंग टू ड्रॉ अ पिक्चर, फाइन, एंड देन वी हैव टू आंसर क्वेश्चन रिलेटेड टू दैट पिक्चर. ओके सो दिस इज अ रेक्टेंगुलर पिक्चर एंड चलो
total parts, shaded part, non-shaded part. Okay, now then shaded fraction or fraction of shaded part, and here we have to write fraction of non-shaded part. Okay. Okay, let us start. Okay, kids, so four parts are given here. Now I am going to shade one part. Now we have to answer these questions. These questions are based on this figure, so we have to answer questions accordingly. So first is total parts. How many total parts are there? Count karke bataiye. In this picture, how many total parts are there? 1, 2, 3, 4. So total parts are 4. Now, how many parts are shaded? कितने parts shaded है यहाँ पे? देख के बताइए कितने parts shaded है? One part. Now. नॉन शेडेड पार्ट कितने पार्ट नॉन शेडेड है जिनको शेडिंग नहीं की गई है? 3 पार्ट. ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रैक्शन ऑफ शेडेड पार्ट. अब भाई शेडेड पार्ट का फ्रैक्शन कितना होगा? तो सबसे पहले टोटल पार्ट कितने हैं हम वो लिख लेंगे. सबसे फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल राइट द टोटल पार्ट. जितने टोटल पार्ट थे तो टोटल पार्ट कितने हैं? टोटल पार्ट है 4. टोटल पार्ट है यहाँ पे 4. सो विल राइट 4. ओके, दिस मच इज क्लियर. नाउ नेक्स्ट इज फ्रैक्शन ऑफ शेडेड पार्ट. सो वी हैव रिटन 4. टोटल पार्ट हमने लिखा कितने पार्ट शेडेड थे? 1 पार्ट. सो 1. ओके, नाउ नॉन शेडेड पार्ट कितने हैं भाई? 3 नॉन शेडेड पार्ट है ना हमारे पास. नॉन शेडेड पार्ट कितने हैं? 3 हैं. तो फ्रैक्शन क्या होगा नॉन शेडेड पार्ट का? 3/4. व्हाट डज इट मीन? कि 4 पार्ट में से 3 पार्ट क्या है? नॉन शेडेड है. 4 पार्ट में से 3 पार्ट आर देयर दोज हु आर विच आर नॉन शेडेड. ओके ओके, नाउ let us take another picture. Okay, I'm going to take another picture. Total parts, then shaded part, then what will be non-shaded or unshaded, okay, then fraction of shaded part, and
fraction of unshaded part. ठीक है, अब भाई इसमें से अब मैम क्या करने जा रहे हैं, मैम शेड करने जा रहे हैं. मैम इसमें काउंट करिए कितने टोटल पार्ट्स हैं इस फिगर में. आपको ये बात का ध्यान रखना होगा कि क्वेश्चन क्या पूछा है. क्वेश्चन आपसे पूछा है शेडेड पार्ट और नॉन शेडेड पार्ट और अनशेडेड पार्ट. पूछा क्या, उसी का फ्रैक्शन आप बताएंगे. ठीक है, तो क्वेश्चन क्या पूछा है आपसे, शेडेड पार्ट का या अनशेडेड पार्ट का. सो टोटल पार्ट्स कितने हैं, पहले 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 टोटल पार्ट्स कितने हैं, 8 टोटल पार्ट्स हैं. अब इनमें से शेडेड पार्ट कितने हैं, 1, 2 टू पार्ट्स क्या है, शेडेड है. फाइन, अनशेडेड पार्ट कितने हैं, कितने पार्ट शेड नहीं हुए हैं, 1, 2, 3, 4, 5, 6 सिक्स पार्ट क्या है जिनको शेड नहीं किया गया है. सिक्स पार्ट ऐसे हैं जिनको शेड नहीं किया गया है. ओके, नाउ सो फ्रैक्शन ऑफ शेडेड पार्ट्स कितना होगा. पहले टोटल पार्ट हम लिख लेंगे. टोटल पार्ट्स कितने हैं, टोटल पार्ट्स हैं 8. और अब इनमें से टोटल में से कितने शेडेड हैं, टू पार्ट्स शेडेड हैं. तो टू पार्ट्स, टू शेडेड पार्ट का फ्रैक्शन क्या हुआ, 2/8. अनशेडेड पार्ट कितने हैं, 1, 2, 3, 4, 5, 6 6/8. ओके, क्लियर, दिस मच इज क्लियर टू यू ऑल. चलो आई एम गोइंग टू रिपीट दिस. सो हियर वी आर हैविंग अ फिगर वेयर देयर आर टोटल 8 पार्ट्स आर देयर. अमाउंट इज 8 पार्ट, 2 पार्ट्स आर शेडेड. सो शेडेड पार्ट इक्वल्स टू 2. अनशेडेड पार्ट 1, 2, 3, 4, 5, 6 6 पार्ट्स आर नॉट शेडेड, दे आर नॉट शेडेड है ना, दे आर प्लेन. नाउ फ्रैक्शन ऑफ शेडेड इक्वल टू कितने पार्ट से शेडेड और टोटल पार्ट हमारा डिनोमिनेटर में 2/8. ओके, नाउ फ्रैक्शन ऑफ अनशेडेड पार्ट इक्वल्स टू 6/8. 6/8 क्या है, अनशेडेड पार्ट्स है. ओके, दिस मच इज क्लियर टू यू ऑल. ओके, लेट अस प्रैक्टिस सम मोर क्वेश्चन बेस्ड ऑन शेडेड एंड अनशेडेड पार्ट. ओके, लेट अस प्रैक्टिस सम मोर क्वेश्चन. So here, this is our next question, this is our next figure. Again, so what you have to tell? You have to tell total parts. Kitne total parts hain, that you have to tell. Okay, kitne total parts hain? 1, 2, 3, 4, 5. 5 parts of total parts hain. इनमें से अब शेडेड पार्ट कितने हैं, हाउ मेनी पार्ट्स आर शेडेड, 1, 2, 3 3 पार्ट्स ऑफ शेडेड. अनशेडेड पार्ट कितने हैं, 1, 2
नाउ फ्रैक्शन ऑफ शेडेड पार्ट, फ्रैक्शन क्या है शेडेड पार्ट का, फ्रैक्शन कैसे कैलकुलेट करेंगे, अभी तक हम कैसे कर रहे थे, जितने शेडेड पार्ट हैं वो हमारे न्यूमरेटर बन जाएंगे और जितने बचे हुए पार्ट हैं वो हमारे क्या बन जाएंगे, डिनोमिनेटर हो जाएंगे. फ्रैक्शन ऑफ शेडेड पार्ट विल बी 3/5. नाउ फ्रैक्शन ऑफ अनशेडेड पार्ट 2/5. व्हाई 2/5? बिकॉज देखो 5 पार्ट में से 2 पार्ट्स ऐसे थे जो कि अनशेडेड, जो कि शेड, जिनको शेड नहीं किया गया है, तो उनको हम क्या करेंगे, फ्रैक्शन ऑफ अनशेडेड पार्ट्स कितने होंगे, 2/5. ओके, ओके. नाउ हियर आई एम गोइंग टू गिव वन क्वेश्चन टू यू एंड दैट क्वेश्चन विल बी सॉल्व बाय योरसेल्फ. Question, this question will also be based on shaded and unshaded parts. You have to count the total part, then the shaded part, then the non-shaded part, and then you have to write the fractions. Come on, do it. Do this question. Come on, do this. I have told you several times that whenever you attend maths class, please be with your pencil and copy. Do it. करिए इसको, calculate करिए और फिर लिखिए. Completed. Come on, do it. Count, write down the total part, then the shaded part, and then the unshaded part. Let us do. Total parts. How many total parts are here? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Shaded parts. Kitne parts shaded hai? 1, 2, 3. Now, kitne parts unshaded hai? 1, 2, 3, 4. Okay, now what we have to do? We have to write the fraction. We have to write the fraction of the shaded part. So, how many parts are shaded here? 3 parts are shaded here. So, 3, and what is the number of total parts? 7. So, 3/7. Okay, fraction of unshaded part? 4/7. अच्छा, नाउ आई एम गोइंग टू रिपीट समथिंग दैट व्हाई वी आर राइटिंग 7 हियर इन द डिनोमिनेटर, बिकॉज इन आवर डिनोमिनेटर वी ऑलवेज राइट द टोटल इक्वल पार्ट्स अ फिगर हैज बीन डिवाइडेड इनटू. सो हम हमेशा डिनोमिनेटर में क्या लिखते हैं, टोटल पार्ट्स लिखते हैं जिनको हमने टोटल पार्ट्स लिखते हैं जिनको हमने क्या किया है, जितने पार्ट्स में हमने किसी गिवन फिगर को डिवाइड किया है. ओके, नाउ लेट अस मूव टुवर्ड्स द नेक्स्ट टॉपिक.
Next topic is writing fractions. Next part is writing fractions. What you have to do? You have to write the fraction for the given figure. Okay. You have to write the fraction of the shaded picture, है ना? You have to write a picture fraction which represent the shaded part. You have to write the fraction of the shaded part. जितने part shade हुए हैं उनका आपको fraction लिखना है. Come on, start doing. Write the fraction for the shaded part. Fraction for the shaded part आपको लिखना है, ठीक है? मतलब जहाँ जहाँ shade हुआ है या color हुआ है उसके उन fractions का आपको parts लिखने हैं, ठीक है? चलो let us start. Very first picture. अच्छा, इस काम को हम आसानी से कैसे कर सकते हैं बेटा? जब भी आपको बोला जाए किसी शेडेड या अनशेडेड पार्ट का फ्रैक्शन लिखने के लिए, तो सबसे पहले आप डिनोमिनेटर लिख लीजिए. डिनोमिनेटर में रूल के नीचे वाला जो नंबर है सबसे पहले आप वो लिख लीजिए. वो नंबर क्या रिप्रेजेंट करता है? वो नंबर रिप्रेजेंट करता है टोटल पार्ट. तो हम भी इस क्वेश्चन में क्या करेंगे, सबसे पहले हम व्हाट वी विल डू, सबसे पहले हम डिनोमिनेटर लिखेंगे. डिनोमिनेटर क्या होता है? इक्वल पार्ट, वो टोटल पार्ट जिसमें कोई फिगर डिवाइडेड है. 1, 2, 3, 4, 5, ठीक है, 5. एंड नाउ उसमें से शेडेड पार्ट कितना है? अब भाई इस 5 में से शेडेड पार्ट कितना है? देखो 1. तो क्या हुआ ये 1/5. ओके, नाउ इन सेकेंड क्वेश्चन what we will do first? First of all we will write the denominator. सबसे पहले हम लिखेंगे denominator. तो कितने हैं? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 हैं in total. In total है 6 parts हैं. और इन 6 parts में से 2 क्या है? 2 क्या होगा? हमारा shaded part है. तो हमारा fraction क्या बना? हमारा fraction बना 2/6. Now here 1, 2, 3, okay, 1, 2, 3, 3 parts क्या है? Shaded है. और total parts क्या है हमारा? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 1, 2, 3, ऊपर क्या? 3/7 हमारा क्या है? Shaded part का fraction हो गया, ठीक है? इतना clear हुआ सारे बच्चों को? Okay. Now, next we are going to do, next I am going to give you some question where you have to write the fraction for the unshaded part, okay? अभी तक shaded part के fraction लिखे, अब हम करेंगे unshaded part के fraction.
ग्रेट, चलो अब मैम इसको शेड कर देंगे। Here also, in this question you have to give the fraction for the, you have to give fraction for the non-shaded part, जितने part shade नहीं हुए हैं। Okay, let us start. So here, first we are having, अच्छा चलो जैसा कि मैंने बताया सबसे पहले हम क्या करेंगे, फर्स्ट ऑफ ऑल राइट डाउन द टोटल नंबर ऑफ पार्ट्स। तो टोटल कितने हैं, 1, 2, 3। अब भाई इनमें से कितने पार्ट शेडेड है, 1 शेडेड है, हमें बताना है कि अनशेडेड नॉन शेडेड पार्ट्स का फ्रैक्शन। तो 3 टोटल 3 थे, उसमें से 1 शेडेड हुआ, तो अनशेडेड कितना हुआ, 2। पिक्चर देख के भी हमें समझ में आ रहा है, 1, 2 These two parts are unshaded, है ना? Now next is 1, 2, 3, 4, 5। Denominator क्या हो जाएगा, 5। Denominator क्या होगा, 5। अब भाई उसमें से unshaded part कितने हैं, count करिए, देखो कितने unshaded part है, 1, 2, 3। 3 parts क्या है, unshaded है, वो shaded नहीं है। नेक्स्ट वी आर हैविंग, अगेन वी आर हैविंग 1, 2, 3, 4, 5। 5 एज अवर डिनोमिनेटर, एंड नाउ कितने पार्ट शेडेड नहीं है, 5 टोटल पार्ट्स है, कितने पार्ट शेडेड है, 3। तो 5 माइनस 3 वी आर हैविंग 2, है ना? तो 2 पार्ट क्या है, अनशेडेड है, जिनको शेड नहीं किया गया है। ओके सो किड्स, टुडे वी हैव डन नेमिंग अ फ्रैक्शन एंड राइटिंग अ फ्रैक्शन फॉर द गिवन ग्रुप ऑफ ऑब्जेक्ट और अ गिवन फिगर। नाउ वी विल मीट इन अवर नेक्स्ट क्लास। ओके टिल देन बाय बाय।